नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी जुकाम, कफ और बुखार से छुटकारा पाने का नुस्खा। आइए जानते हैं इसके बारे में। आज मैं आपके लिए एक ऐसे टिप्स लेके आई हूँ जिससे जुकाम या जुकाम से होने वाली सर्दी, खांसी, बुखार से भी आप बच सकते हैं। इससे आप वायरल फीवर, टाइफाइड, जुकाम और इन सब से छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि इस बदलते मौसम में आमतौर पर सर्दी, जुकाम, बुखार हो जाता है। अगर इन छोटी छोटी बीमारियों का सही समय से इलाज ना किया जाए तो ये बुखार में या टाइफाइड में बदल जाते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी एक काढ़ा बनाना। इस काढ़े की मदद से आप अपने जुकाम, खांसी और सरदर्द को खत्म कर सकते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए अदरक। अदरक सर्दी, जुकाम में बहुत ही लाभदायक होता है और इसमें आयरन, कैल्शियम, आयोडीन, क्लोरीन, विटामिन, कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं और ये बहुत ही अच्छा एंटीवायरल है। आप अदरक को किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं। आप इसका काढ़ा बना सकते हैं, सब्जी में यूज कर सकते हैं। ये आपके पाचन तंत्र को मजबूत बना कर रखता है और आप इसे काढ़े में ले सकते हैं। आप कच्चा भी इसका सेवन कर सकते हैं। दूसरी चीज है काली मिर्च। काली मिर्च का इस्तेमाल तो आप लोग सब कोई सब्जी बनाने में करते ही हैं, लेकिन काली मिर्च से सर्दी, जुकाम से भी छुटकारा मिल जाता है। ये स्वाद में थोड़ी तीखी होती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती है और ये सभी प्रकार के बैक्टीरिया, वायरस का नाश कर देती है। इसके अलावा हमें चाहिए तुलसी के पत्ते। तुलसी एक बहुत ही औषधीय पौधा है। इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती है। ये आपके अंदर के बैक्टीरिया को खत्म करता है। आपके जुकाम को, जो कफ है, उसे खत्म करता है। साथ ही आपको इसमें चाहिए नीमरोई। नीमरोई जुकाम, खांसी के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो आइए जानते हैं कि इसे कैसे तैयार करना है। इसे तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें 1 गिलास पानी चाहिए। इसे गैस में गर्म करें और इसमें गिलोई, तुलसी दल, काली मिर्च और तुलसी पत्ते को एक साथ मिलाकर कूट लेना है और अदरक भी डाल देना है। अब इस कूटे हुए सारे मिश्रण को पानी में डाल दें और इसे तब तक बॉईल करें जब तक ये पानी आधा ना बच जाए। अब आप इसे ग्लास में छान के रख ले। आपका गाढ़ा तैयार है। ये गाढ़ा आपको पीने में थोड़ा कड़वा लग सकता है, तो आप इसमें 1 चम्मच शहद डाल सकते हैं। आप इसे डेली सुबह या शाम या फिर दिन में कभी भी चाय के समय आप गरम गरम पिए। ऐसा करने से आपके जुकाम और गले की जो भी कफ की समस्या है वो खत्म हो जाएगी, क्योंकि इसमें तुलसी, अदरक, काली मिर्च है। ये बहुत ही इफेक्टिव है। इस काढ़े को लेने से आपको बहुत ही अच्छा असर मिलेगा और ये आपकी जुकाम और खांसी को बहुत ही तेज गति से खत्म करेगा। ये आपके इम्यून सिस्टम को खत्म होने से बचाता है और आपके शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सभी वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं, ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।